everyone, welcome to my YouTube channel, The Corner of Medical Lecture. So today on this video, I'm going to discuss about hypertension, high blood pressure. So before starting, I want to say, don't forget to subscribe my channel and then start watching the video. So this video mein, I will discuss very briefly about the blood pressures. What is blood pressures and what is the difference between blood pressures and hypertensions or high blood pressures. And some classifications and causes, clinical manifestations, etc. Okay, so hypertension or high blood pressure. Okay, high blood pressure को hypertension बोला जाता है. So high blood pressures, blood के through जो blood pressure create होता है वो normal high blood pressure हम लोग जो भी अगर if we define the hypertensions or high blood pressure, the definition will be such as hypertensions is a condition in which the force of blood against blood vessel are too high. Okay, so hypertension is a condition है जिसके in which the force of blood pressure, जो blood pressure होता है हमारा body का normal blood pressure, वो blood pressure high हो जाता है normal से ज़्यादा. Okay, so normal blood pressure हम लोग already discuss कर लिया. जो normal blood pressure है, systolic blood pressure greater than equal to one, equal to 120 mmHg, and diastolic blood pressure is 80 mmHg. Okay, so here you all can see that अगर body का blood pressure normal blood pressure से ज़्यादा हो जाए, then it is called hypertension. Hypertension is a condition in which the force of blood against blood vessel are too high. Usually the systolic blood pressure greater than 140 हो जाएगा and diastolic blood pressure greater than 90 mmHg हो जाएगा. Okay, so it's the definition of hypertensions. Hypertensions क्या है? अगर हम लोग hypertensions को others way से define करें, then the definition will be American Medical Associates के through जो definition हुआ है, वो अगर उसको define करके देखें, then the definition will be such as this type, that hypertension हमारा body में normal blood pressure का systolic blood pressure है, जो blood pressure का classification है, systolic blood pressure and diastolic blood pressure. जब हमारा बॉडी में ब्लड प्रेशर 120 mmHg बाय 80 mmHg होगा, तब हमारा उसको बोला जाता है नॉर्मल ब्लड प्रेशर. ओके, और नॉर्मल ब्लड प्रेशर से अगर ब्लड प्रेशर ज़्यादा हाई हो जाए, देन इट इज़ कॉल्ड हाई ब्लड प्रेशर और हाइपरटेंशन. सो हाइपरटेंशन जो होता है उसका स्टेज कैसे स्टार्ट होता है, हियर आई ऑलरेडी डिस्कस दैट नॉर्मल ब्लड प्रेशर वी गॉट ऑलरेडी द रेंज. प्री हाइपरटेंशन जिसको बोला जाता है एलिवेटेड हाइपरटेंशन. सो प्री हाइपरटेंशन में जो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर होता है वो 120 to 129 mmHg के रेंज पर स्टे करता है, एंड आल्सो डायस्टोलिक जो ब्लड प्रेशर होता है वो लेस देन 80 mmHg होता है. ओके, सो ए प्री हाइपरटेंशन और एलिवेटेड हाइपरटेंशन है. नाउ स्टेज ऑन हाइपरटेंशन जो होता है, स्टेज वन हाइपरटेंशन में जो ब्लड प्रेशर वो 130 to 139 mmHg हो जाएगा, एंड ऑल्सो इसका डायस्टोलिक जो ब्लड प्रेशर होगा वो 80 to 89 mmHg होगा. एंड जो हाई ब्लड प्रेशर, जब कोई पर्सन को हाइपरटेंशन हो जाए, देन उसका ब्लड प्रेशर ग्रेटर देन इक्वल टू 140 mmHg हो जाएगा. उसका जो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है वो नॉर्मल जो 120 था उसके थ्रू इंक्रीज करके 140 mmHg हो जाएगा. ओके, एंड जो 80 mmHg डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर था वो इंक्रीज करके 90 mmHg हो जाएगा. सो इफ वी एनीवन आस्क दैट इन हाइपरटेंशन में ब्लड प्रेशर का रेंज क्या होता है, देन यू ऑल हैव टू गिव आंसर दैट 140/90 ग्रेटर देन इक्वल टू mmHg. ओके, इट्स द हाइपरटेंशन में किसी
पर्सन को ब्लड प्रेशर मेजर ऐसे होता है. ओके सो ब्लड प्रेशर हाइपरटेंशन क्या है, जब हमारा नॉर्मल ब्लड प्रेशर हाई हो जाए, हमारा सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर नॉर्मल से ज़्यादा हाई हो जाए एंड डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाए, देन टोटल ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, देन इट इज कॉल्ड हाइपरटेंशन और हाई ब्लड प्रेशर. ए हाई ब्लड प्रेशर का रेंज क्या होता है, हाई ब्लड प्रेशर में किसी का ब्लड प्रेशर को मेजर अगर मेजर करा जाए देन उसका ब्लड प्रेशर होगा ग्रेटर देन इक्वल टू 140/90 mmHg. टाइप्स एंड कॉजेस ऑफ हाइपरटेंशन. ओके सो द टाइप्स हाइपरटेंशन टू टाइप्स का है, प्राइमरी हाइपरटेंशन जिसको बोला जाता है एसेंशियल हाइपरटेंशन एंड सेकेंडरी हाइपरटेंशन. ओके सो जो प्राइमरी हाइपरटेंशन होता है ये 90-95% ही कॉमन प्रॉब्लम है एंड जो सेकेंडरी हाइपरटेंशन है वो 5-10% कॉमन प्रॉब्लम है. ओके सो जो हाइपरटेंशन होता है उसका सम रीजन हम ऑलरेडी टाइप्स के ऊपर डिपेंड करके डिस्कस करा डिफरेंटली. सो हियर यू ऑल कैन सी जो प्राइमरी हाइपरटेंशन है उसका कॉज अननोन है, वो अननोन कॉज है बट सम रीजन जेनेटिक और फैमिली हिस्ट्री जेनेटिकली हो सकता है, अगर जेनेटिकली और फैमिली हिस्ट्री के थ्रू भी हो सकता है. वो स्टूपिड लाइफस्टाइल, अगर कोई पर्सन को स्टूपिड लाइफस्टाइल मींस है रिफर्स टू इरेगुलर लाइफस्टाइल्स, एक्सरसाइज ओवर एक्सरसाइज और ओवर इनटेकिंग इलीगल ड्रग एट्सेट्रा, ओके ओवर ईटिंग एट्सेट्रा, ओवर थिंकिंग, ओवर डिप्रेशन, फॉर दिस इज ऑल द कॉजेस ऑफ हाइपरटेंशन. And tobacco alcohol consume. Tobacco and alcohol consume is one of the main role play. Consume intake play role very vital role for causing primary hypertension. Okay, metabolic disorder. अगर किसी person को metabolic disorder हो then उसके through भी hypertension developed हो सकता है. And mental disturbance. अगर किसी person को mental disturbance से mental disturbance means frustration, stress और depression में किसी भी person suffer कर रहा है then उसका भी hypertension बहुत होने का बहुत ज़्यादा chance होता है. ओके ना सेकेंडरी हाइपरटेंशन जो होता है उसका जो कॉज होता है वो आइडेंटिफाई किया जाता है, वो कुछ एग्जैक्टली कुछ रीजन के लिए कॉज के लिए ही सेकेंडरी हाइपरटेंशन होता है, सच एज नैरोइंग ऑफ आर्टरीज दैट सप्लाई ब्लड टू किडनी. हम लोग ऑलरेडी वी नो दैट इन किडनी द ब्लड इज प्यूरिफाइड, सो ब्लड में जो किडनी सप्लाई ब्लड में जो आर्टरीज किडनी में जो आर्टरी सप्लाई होता है जिसके थ्रू किडनी में ब्लड सप्लाई होता है वो नैरोइंग जब हो जाता है तब ब्लड जो ब्लड प्रेशर क्रिएट होता है हाई ब्लड प्रेशर उसको सेकेंडरी हाइपर ब्लड प्रेशर भी बोला जाता है. नेक्स्ट रेनल डिजीज. अगर किसी पर्सन को रेनल डिजीज हो देन ही हैव मोस्ट चांस फॉर सेकेंडरी हाइपरटेंशन. ओके एंड नाउ एड्रेनल ग्लैंड डिजीज, हियर यू ऑल कैन सी दैट एड्रेनल ग्लैंड डिजीज, अगर किसी पर्सन को एड्रेनल ग्लैंड का डिजीज हो देन उसका भी सेकेंडरी हाइपरटेंशन हो सकता है. मेनली रेनल किडनी में अगर किसी पर्सन को कोई डिजीज हो देन जब किडनी में आर्टरी जो सप्लाई होता है वो आर्टरी जब नैरो हो जाएगा किडनी में ब्लड सप्लाई तो बंद ब्लड सप्लाई स्टॉप हो जाता है, और अगर ब्लड सप्लाई स्टॉप हो जाए देन दिस दे आर सो मेनी किडनी प्रॉब्लम विल बी ऑकर. ओके नाउ कंस्ट्रक्शन ऑफ aorta, जो aorta होता है aorta का जब कंस्ट्रक्शन होता है तब भी सेकेंडरी हाइपरटेंशन होता है. एंड ऑल्सो प्री इक्लैम्सिया मीन्स मीन्स या रेफर्स टू द नॉर्मल लेवर, जब नॉर्मल लेवर स्टार्ट होने के प्रीवियस में भी को किसी पर्सन्स को वुमेन्स को सेकेंडरी हाइपरटेंशन हो सकता है. एंड सम मेडिकेशन, सम इलीगल मेडिकेशन इनटेक, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल इनटेक एट्सेट्रा विल बी कॉजेस ऑफ सेकेंडरी हाइपरटेंशन. ओके सो हैड यू ऑलरेडी सीन दैट टू टाइप्स ऑफ हाइपरटेंशन, प्राइमरी एंड सेकेंडरी, द कॉजेस ऑफ प्राइमरी हाइपरटेंशन एंड द सेकेंडरी कॉजेस ऑफ हाइपर. सो नाउ सम क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस एंड कॉम्प्लिकेशंस ऑफ हाइपरटेंशन. ओके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में जो होगा सिवर हेडेक होगा, डिजीनेस एंड ब्लड विजन होगा जब हमारा किसी पर्सन को हाई ब्लड प्रेशर हो, फैटिगनेस नोजिया फील होगा, एपिस्टैक्सिस नोज से ब्लीडिंग होगा, चेस्ट पेन फील होगा एंड द शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ फील होगा.
ओके ब्रीथिंग प्रॉब्लम होगा, बहुत सारा प्रॉब्लम क्रिएट होगा हाइपर टेंशन में। एंड अगर कॉम्प्लिकेशन को डिस्कस करें देन कॉम्प्लिकेशन में जो होगा, जो हार्ट अटैक होने का चांस होता है, हार्ट फेलियर का भी होना चांस होता है क्योंकि आर्टरी ब्लॉक्ड हो जाता है, आर्टरी में प्रेशर क्रिएट हो जाता है, आर्टरी स्क्वीज कर जाता है। ओके नाउ किडनी फेलियर हो सकता है बिकॉज किडनी में जो आर्टरी सप्लाई होता है वो आर्टरी सप्लाई ब्लॉक्ड हो जाता है, ब्लड सप्लाई बंद हो जाता है। रेटिनोपैथी मीन्स जब हाइपरटेंशन होता है, हाइपरटेंशन के टाइम पर हमारा जो जो आई पार्ट होता है, आई का जो रेटिना होता है, रेटिना पर प्रेशर पड़ता है, प्रेशर पड़ के रेटिना भी डैमेज हो सकता है। ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ एओर्टा, एओर्टा का ऑब्स्ट्रक्शन होगा एंड ऑल्सो हेमिप्लेजिया टेम्पररी। हेमिप्लेजिया मीन्स हमारा जो लोअर लिम्ब है, लोअर लिम्ब पर पैरालिसिस हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा, मूवमेंट नहीं होगा, पैरालिसिस हो जाएगा, जो कि ना टेम्पररी टाइम के लिए। ओके सो इट्स द कॉम्प्लिकेशंस ऑफ हाइपरटेंशन।